हेलो सांग मैंने आपण समस्त को मिनी ब्लॉग को स्वागत। आज मु सकाळू उठी बसली पाठ पढ़िया घर को जाते मुझे मेहंदीटा बनई एंड तापर किस समय पाठ पढ़ सारा सन्ध्या आम जाइलु बाहर कारण बहुत आज वेदर बहुत खराब थी वर्षा होता तो आम तापर बाहर जाइलु कहीं कि जिनस आमको बाहर एंड आसला आम आज उदा हो जहाँ भाग्य भल छता नहीं जाती तो पूरा उदा हो जाता तापर भी उदा होता आसला नहीं आसला चिकेन पकोड़ा आम बसिक सन्ध्या खाइलु एंड एटा आमर हॉस्टेल व्यू राति टाइम जोटा कि बहुत ही सुंदर देखा जाए राति खाया भल दिन से राति खाई मैगी बनई तो चैनल नुआ कर विजिट कर चैनल सब्सक्राइब करते बाय बाय।